chara, and I think this is the most comfortable outfit that I've ever worn. And aise honi chahiye yaar, aur you know, events aise hone chahiye where we just need 10 minutes to get dressed up and head out to the event. It's really comfortable. I think main bachpan se hi kafi sporty rahi hu, and because I didn't have a sister, like my I was always surrounded by my brothers, and so I grew up, you know, playing cricket and football and all of that. And for maths ko darni hota, also I had to learn a new sport, martial arts. So yeah, so I think meri life pretty much kafi maine sports khele hain. Winter ke liye. Winter ke liye. Okay, Bombay mein I can't because yahan pe sardiyan hoti nahi hai. But for winters I really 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 love you know, playing around with leather jackets, especially Delhi hota hai, so really enjoy the leather jackets and all the leather. Okay, so Angrezi medium, of course, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा. एंड आई थिंक ये ड्रीम टीम है मेरे लिए टू वर्क विद, यू नो, इरफान सर एंड होमी एंड ऑफ कोर्स करीना. आई हैव बीन अ ग्रेट ग्रेट फैन ऑफ हर्स फ्रॉम द वेरी बिगनिंग. एंड मतलब बिलीव नहीं होता है अभी भी कि मैं एक्चुअली शूट कर चुकी हूँ. सो आई थिंक जब मैं पोस्टर देखूँगी या ट्रेलर देखूँगी तब आई विल बी एबल टू रियलाइज इट अ बिट मोर. बट ग्रेट एक्सपीरियंस है. आई रियली एम थैंकफुल दैट आई गॉट द अपॉर्चुनिटी. ये ऑफकोर्स मेरा एक्सपीरियंस तो इतना ही था कि यू नो, ही इज मैजिक ऑन स्क्रीन. आप उनके साथ सीन कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, उनको देखना ही मैजिक है, क्योंकि आप इतना सीख लेते हैं उनसे. सो ग्रेट एक्सपीरियंस, एंड आई जस्ट होप कि मैं आप लोगों के साथ जल्द ही कोई पोस्टर या ट्रेलर या टीज़र कुछ शेयर कर पाऊँ, ताकि हम इसके बारे में और बात कर पाएँ. शिद्दत के बारे में मैं उसे यही बताना चाहूँगी कि अभी प्रेप ऑन है. आई एम लर्निंग स्विमिंग फॉर दैट एंड माई रोल रिक्वायर्स दैट. सो बस दैट इज़ इट फॉर नाउ, एंड आई होप आई विल बी एबल टू शेयर मोर विद यू सून. आई थिंक वो दिग्गज है, एंड यू नो, टू एग्जिस्ट इन दिस इंडस्ट्री अलॉन्ग विद हिम इज़ आई थिंक एन अचीवमेंट फॉर मी, कि मैं बोल सकती हूँ कि मैं इस इंडस्ट्री को बिलोंग करती हूँ जिसमें वो बिलोंग करते हैं. सो कोई भी अवार्ड हम उनको दें वो कम है, क्योंकि उन्होंने जो करा है, तो जो इतिहास क्रिएट किया है फॉर आवर इंडियन सिनेमा, इट्स मोर देन एनीथिंग. आई एम सो हैप्पी टू बी एसोसिएटेड विद एल, एंड फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेयरिंग हिज लवली आउटफिट. बहुत ही कंफर्टेबल है. यू नो, द बेस्ट थिंग इज़ व्हेन यू हैव टू गो टू एन इवेंट, यू हैव टू ड्रेस अप एंड टेक ऑल द एफर्ट्स एंड बी अनकम्फर्टेबल. But I feel like the denims that I'm wearing, the outfit I'm wearing is super cool. It looks comfortable, and I would prefer that people, whoever, when it comes to beauty, when it comes to fashion, just feel, just believe, and just feel the comfort. You know, the moment you're comfortable, you look, you'll rock the look. My favorite game, when I was in school, I played football. I played basketball. So when it comes to games, football and basketball, they go hand in hand together. Kuch iconic karna hai. Super 40 se super 60 kar sakte hai, ya super 100 kar sakte hai. Anything but that that needs to have a super in front of you know, it needs to have super in the tag. Something different, something unique, kuch alag, kuch exciting sa, jisme logon ne mujhe pehle kabhi nahi dekha ho. So aapko to pata hi that I'm a part of Bahubali, and it's a iconic character that I'm playing. Nothing like to play Shivagami, and I'm really looking forward to the audience to watch it. Uske bare mein aapko jaldi pata chalega agar aisa kuch hai to. I want to know who is giving these news, who is making me so popular, guys. No, I don't know who's the star. I want to know. Sorry. सर की जर्नी जो है, इट्स वेरी स्पेशल, बहुत यूनिक है. और जिस तरह से आई थिंक मेरे लिए नहीं, लेकिन पूरे भारत, पूरे वर्ल्ड के लिए ही इज़ बीन एन इंस्पिरेशन. हर कोई अपना गांव छोड़ के आता है एक्टर बनने के लिए, तो सबसे पहले अमित जी को याद करता है. सो सल्यूट सर, एंड आई रियली विश, प्रे एंड आई होप दैट आई गेट टू वर्क विथ द लेजेंड, द लिविंग लेजेंड. एंड कंग्रेचुलेशन. फॉर विंटर सी द स्वेटशर्ट्स आर द बेस्ट, बहुत कंफर्टेबल है एंड दे आर वार्म ऑल्सो. ओनली थिंग इज़ यू नीड टू वेयर अ टी शर्ट. द मोमेंट यू वेयर अ टी शर्ट एंड यू नो, इफ इट इज़ टू हॉट, यू कैन रिमूव द स्वेटशर्ट और यू कैन जस्ट टायर अराउंड योर वेस्ट. वो फैशन में भी है, इट लुक्स कूल ऑल्सो. यू नो, वैन यू वॉक इन विद द
a sweatshirt wrapped around your waist. It looks super cool. Otherwise, agar baat kahi jaye to I love the coats, the not the thick trench coats because Mumbai mein itni thandi nahi hoti hai. But yeah, I love the boots. I love the whole the trench coat feeling. The socks, you know, the thigh-high boots also. My God, I can use my thigh-high boots now since the winter is coming. But this is your go-to winter wear? Sorry? Yeah, a sweatshirt and denims, anytime. Anytime. Thank you. Mere liye actually comfort se badi koi cheez nahi hai, to koi bhi outfit ho, jitna wo comfortable hoga, utna main se pehnungi. And I think ye bahut sari लड़कियों के लिए आजकल वैलिड है क्योंकि बहुत सारी लड़कियां बहुत सारा काम भी करती हैं और काम के साथ हमें अच्छा भी दिखना होता है. तो आई थिंक इस आउटफिट की खासियत यही है कि ये कंफर्टेबल है और ब्लैक तो मल्टीपर्पस होता ही है. तो ऐसे मौके पर कितना आउटफिट कैरी कर पाती हैं आप, लाइक पार्क का? मुझे एथलीजर बहुत पसंद है एज अ ट्रेंड और आजकल बहुत चल रहा है. और क्योंकि मैं बहुत बार, जैसे मैंने अभी कहा, जिम और किक बॉक्सिंग क्लासेस से ही कहीं ना कहीं जा रही होती हूँ, तो मैं काफ़ी खुश हूँ कि ये एक ट्रेंड बन चुका है और ऐसे ब्रांड्स इंडिया में हैं अब जो इस तरह के कपड़े बनाते हैं. तो ये पार्क्स का एथलीजर वेयर मुझे बहुत अच्छा लगा. व्हाट्स माय फेवरेट स्पोर्ट्स? आई लव प्लेइंग टेनिस. मैंने अभी भी खेलना शुरू किया है. बहुत ही बड़ा मुश्किल स्पोर्ट है. उसके अलावा मुझे रैकेट स्पोर्ट्स पसंद है, तो बैडमिंटन भी खेल लेती हूँ. स्कूल में बास्केटबॉल खेलती थी. अब मैं, ऐसा लग रहा है कि मैं सारे स्पोर्ट्स बहुत अच्छा खेलती हूँ, ऐसा नहीं है, पर मैं काफ़ी अच्छा खेल लेती हूँ. कि विंटर्स में क्या पहनना चाहिए ऐसा? देखो भाई, ठंड है तो अपने आप को ढक लो. वैसे इंडिया में तो इतनी होती नहीं, बॉम्बे में तो स्पेसिफिकली होती ही नहीं है. लेकिन हाँ, जहाँ हो, आई थिंक हम मुंबईकर्स को तो मौका ही नहीं मिलता कि हम विंटर वेयर पहने. लेकिन अगर आपको मौका मिले तो आई थिंक लेयरिंग एक बहुत ही कूल चीज़ है. आप एक बहुत अच्छा लॉन्ग कोट पहन सकते हैं. यू कैन ऑलवेज वेयर अ कूल कटआउट स्वेटर, टाइट्स, बूट्स मेरी फेवरेट चीज़ है. तो विंटर्स में बूट्स का लुफ्त उठाइएगा और हमें फ़ोटोज़ भेजिए मुंबई में, क्योंकि हमें यहाँ पर तो सिर्फ गर्मी गर्मी मिलती रहती है. माई गो टू विंटर, आई लव वेयरिंग ब्लैक, बट इन विंटर फॉर सम रीज़न आई लाइक अ लॉट ऑफ वाइट्स एंड pastels and that very you know, that soft winter look. So I love oversized sweaters with a nice pair of like tights and boots, I think. Yeah, okay. Lastly, aapne aapko chehre bhi main dekha tha, bahut hi jal chehre mein dekhne. Are baap re, pagal ho gaye ho kya tum log? Sare, kyunki aap sports khel rahi hain, so actor hai, isliye aapse puchna banta hai ki koi aise sports personality ke upar like basketball ka बिल्कुल मैं बिल्कुल करना चाहूँगी बायोपिक. सानिया मिर्ज़ा के ऊपर करना चाहूँगी. मुझे लगता है कि इंडिया की सबसे ग्लैमरस स्पोर्ट्स स्टार वो रही है. और अगर राइट्स दे दें तो आप ज़रा बात कर लीजिएगा उनसे. ठीक स्टेटस ये है कि मेजर फिल्मिंग हो चुकी है और मुझे बहुत मज़ा आया बच्चन सर के साथ काम करके, अनु कपूर सर के साथ काम करके. रघुवीर यादव जी थे और अब बस थोड़ा सा पार्ट बचा है. क्लाइमैक्स शूट करने हम कहीं बाहर जाएंगे स्नो में, वहाँ मैं विंटर वेयर पहन सकूँगी. और हाँ, जल्द अगले साल रिलीज़ हो जाएगी. बच्चन साहब जी के साथ में काम तो कर ही मैं बच्चन सर को यही कहना चाहूँगी कि आपको बहुत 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 कॉन्ग्रेचुलेशन्स. आप तो कमाल हैं ही, हम सब आपको लुकअप करते हैं. आप, आपके साथ काम करके मैं इतनी इंस्पायर हुई हूँ एक ह्यूमन लेवल पे, सिर्फ ना कि सिर्फ एज एन एक्टर. आपकी ह्यूमिलिटी ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है. तो आप सिर्फ यही अवार्ड नहीं, मेरे हिसाब से आप और बहुत सारे अवार्ड डिज़र्व करते हैं. अभी तो मैं आई हूँ, अभी मेरा एसोसिएशन होगा उनके साथ. पहली बार आई हैव कम हियर एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस. आई बिलीव उन्होंने काफ़ी अच्छा कुछ कलेक्शन लॉन्च किया है, सो आई एम एक्साइटेड टू सी दैट. ओके, आज के कलेक्शन का नाम है द विंटर गेम्स. जी, विंटर पे जो स्पोर्ट्स होते हैं उसको प्रमोट कर रहे हैं आज. राइट, स्पोर्ट्स की बात करें तो आपकी फेवरेट स्पोर्ट्स कौन से, जो आपको डे टू डे लाइफ में बहुत अच्छा लगता है? मुझे फुटबॉल बहुत पसंद है, मुझे किक बॉक्सिंग बहुत पसंद है, जिमनास्टिक्स बहुत पसंद है. आई थिंक दीज आर द ओनली थिंग्स दैट आई लाइक. या ओके, स्पोर्ट्स की बात कर रहे हैं, सो वुड यू लाइक टू डू एनी बायोपिक ऑन स्पोर्ट्स?
आई वुड लव टू यार, कोई बनाओ यार, सुन रहा है कोई कोई अच्छी सी स्पोर्ट्स, इतनी अच्छी बॉडी मैंने बनाई है, इतनी फिट हूँ मैं, है ना, तुम लोग देखते हो ना रोज़ वर्कआउट करती हूँ मैं, तो प्लीज़ समबडी मेक अ स्पोर्ट्स बायोपिक ऑन एंड टेक मी इन इट. कौन सी स्पोर्ट्स पर्सन के ऊपर आपकी ऐसी इच्छा है कि अगर इनके ऊपर मुझे कोई पर्टिकुलर, मेरे फेवरेट मैराडोना थे पर वो मर्द हैं तो अब उनकी बायोपिक तो मैं कर नहीं सकती. यार अभी हमारे हिंदुस्तान में कितनी औरतें हैं, कितना कुछ बड़ा बड़ा कर रहे हैं दुनिया में, इतने सारे मेडल्स हमने जीते हैं, एंड आई जस्ट आई फील सॉरी फॉर राइट नाउ बिकॉज आई पर्सनली डोंट नो देयर स्ट्रगल्स, बट आई नो हाउ डिफिकल्ट इट इज़ टू अचीव वॉट दे हैव अचीव्ड एंड फ्रॉम वेयर दे कम. अभी मैं थोड़े दिन पहले एक छोटा सा वीडियो देख रही थी एंड दे वर शोइंग हाउ हार्ड इट इज़, छोटे छोटे गाँव से वो आती हैं और उनके पास सारी सुविधाएं नहीं हैं, बट फिर भी आप सोचिए उसके बावजूद भी इतने सारे मेडल्स कितनी महिलाओं ने हमारे भारत के लिए जीते हैं, तो आई एम सो प्राउड ऑफ देम, आई जस्ट वांट टू कंग्रेचुलेट ऑल ऑफ देम टुडे, एंड आई थिंक उनमें से किसी की भी लाइफ पे अगर फिल्म बनाई जाए और किसी को लगे कि मैं उसे पूरा कर पाऊँगी तो इट वुड बी माई मेरी खुश नसीबी होगी. जी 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 जो नमन की डेब्यू डायरेक्शन है, सो क्या कहना चाहेंगे, और हमने पर्सनली भी बात की है तो उन्होंने कहा कि हमने सबको एक स्पेशल कैरेक्टर दिया. यस, सो उनके बारे में क्या है? अपने कैरेक्टर के बारे में अभी तक मुझे नमन ने बोलने की परमिशन नहीं दी है, सो बट हमारा यू नो ट्रेलर लॉन्च है बहुत ही जल्द और सारा कैंपेन शुरू होने वाला है तो आप सबको सब पता चलेगा, बट आई विल बी अ सरप्राइज पैकेज इन दैट, दैट्स ऑल आई कैन से. आप एक्शन सीक्वेंस भी करते हुए नजर आएंगे, सो आई थिंक यू लाइक टू से, आई डोंट से एनीथिंग. सो कितना इंटरेस्ट रखती हैं आप एक्शन सीन में? आई लव एक्शन, कोई एक्शन पे अगर कोई बायोपिक बनाए तो प्लीज आई विल वर्क फॉर फ्री. एंड यू नो इसके अलावा जो आपने भी सुना होगा मिस्टर अमिताभ बच्चन, जी जी जी, मैं शिकायत है मुझे कि बहुत देर से मिला, बिकॉज सबसे ज़्यादा अगर डाइवर्स कैरेक्टर्स हमारी कंट्री में आज किसी ने भी किए हैं, इतना बड़ा नाम पूरी दुनिया में सबसे पहले मेरे हिसाब से, इफ़ आई एम रॉन्ग प्लीज़ फॉरगिव मी, जिन्होंने कमाया पूरी दुनिया में, उन्हें दादा साहेब फाल्के अवार्ड अब क्यों मिला, बहुत पहले ही मिल जाना चाहिए था. एंड आई थिंक आई जस्ट वॉन्ट टू कंग्रेचुलेट अमित जी बिकॉज सर ही इज़ जस्ट फैंटास्टिक, ही इज़ अ फिनोमेना. And we all need to just cherish him. And I think the whole country anyways cherishes him and appreciate him. Wow. I mean, can you beat that? Unhone to sare awards, matlab sab jeet liye hain abhi. Abhi thodi hamari baari hai. So this evening is about the winter collection launch. So what is your go-to winter? So I love to wear these track suits that are warm, comfy, and I can just, because I'm a very sporty person, whenever I'm traveling or even otherwise, I'll just, if I feel like stopping on the road and just walking, I actually do that. So I prefer to be in a very comfortable environment that I can just start walking. And nowadays you get these amazing tracks with the little wool inside. We don't need that in Bombay, but you know, otherwise, I love to wear that. I love to wear a hoodie. I think it's such a thug look. So, your fans are over here. So, what you would like to suggest for the winter wear? For the winter wear? Well, first of all, take, if you're living in Bombay, you don't have to worry about it. But if you are not, I mean, you can just wear it as a fashion, I guess. So, I love winter fashion. I love jackets. I love to wear scarves and caps and hats and everything. Like, winter is so my thing, you know. Boots, but yeah, I think today is about sportswear, so I would suggest that they wear a nice leggings and a nice hoodie to keep them warm. At least, that'll work in Bombay, I guess. Yeah. Mumbai Raftar News की खबरें पसंद आने पर हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें.